राज्या हे शिल्ले येत्या आघाडीचा संबंध नाही पण राज्या फक्त शिल्ले येत्या अर्धा दिवसामध्ये काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष त्यांचे सरकारी शिवसेनेचे नेते उद्धव ठाकरे त्यांचे सरकारी उदयनचा फातील आणि आम्ही एकत्र बसून या सगळ्या गोष्टींचा विचार करून सरपंच संतोष देशमुख हत्या प्रकरणामध्ये राज्यभर महिलावर आंदोलन सुरू आहे आणि मालमिक करारचा जो आका आहे एका मंत्र्याचं नाव लक्षात तुम्ही त्या मंत्र्यांचं नाव कदाचित घेऊ इच्छित असाल

हा तिथे तयार होईल हे स्वच्छ दिसत होत आणि त्यामुळे यात काहीतरी पाहिजे ही बाब मी राज्याच्या प्रमुखांना सुद्धा आणि इथं राज्या लोकांच्या लोकांच्यामध्ये समाजाच्या सगळ्या नाटकांच्या एक वाक्यता आणि कशी करता येईल

जी माहिती जी आहे की केव्हाही घर खात्यानं अधिक असण्याची शक्यता येईल आणि त्यामुळे हे वातावरण दुरुस्त करायला राज्यकर्त्यांनी परिस्थांती करा करतात तातडीने केली पाहिजे हाच माझा लिहिलंय

अशा सध्या बातम्या खूप जोरात बाहेर येत आहेत की तुमच्या एन सी पी मध्ये अनेक खासदार असं म्हणत आहेत की आपण भाजप बरोबर जावं तर असं काही आहे का तुमचं व्यक्तिगत मत काय आहे की तुम्ही व्यक्तिगत मत काय एकाही खासदारांचं असं मत नाही हा दहा दिवसात तुम्ही कुठं जाऊ हे मला माहिती नाही आणि राज्याचा फरसाचा फरून त्यांना तुम्ही विचारताय की तुमचा फरस शोधून तुम्ही जाणार आहात का आणि ते त्याच्यामध्ये व्यक्तीला पाहिजे आता आगामी काळात महाराष्ट्रात स्थानिक स्वराज्य संस्थेच्या निवडणुका लागते आगामी काळात महाराष्ट्रात स्थानिक स्वराज्य संस्थेच्या निवडणुका लागतील आतापर्यंत तुम्ही नेत्यांना जपले पण आता कार्यकर्त्यांना जपल्याची संधी असणार त्यावेळेस महाविकास आघाडीचे इंडिया आघाडीचं राजकारण कसं असतं

साधारण अंशीन दहासानी हुई दाते बारा आध्यक्ष सद्या बाहर हैं रुपया यह आसंधी प्राधान्य देना जाए सवाल ये है, है कि आज क्या है? इंडिया गठबंधन जो तो है वो केवल लोकसभा तक ही सीमित था सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि उद्धव ठाकरे बीएमसी में अकेले चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं आपके दल के, के नेता भी जो है वो कहीं ना कहीं इसी प्रकार की तैयारी कांग्रेस पार्टी भी उद्धव ठाकरे को कोस रही है हाथ को लेकर के विधानसभा में तो क्या इंडिया गठबंधन में डिस्कंटेंट शुरू हो चुका है लेकर चुनाव लड़ने की बात तो तो कभी हुई नहीं इंडिया गठबंध का जो सबसे अफसोस था वो नेशनल लेवल के इलेक्शन के लिए था यहाँ नगर पालिका हो महानगर पालिका हो यहाँ इंडिया गठबंध का सुझाव न था न कभी डिस्कशन न था मगर जहाँ तक

Ne demiyor ki, çetçe kırarsa seni kederkar, ne demiş sen, जो यहाँ इंडिया राजनीति की नीति हुई नहीं आज तक हमारी बात हुई है इस पर बात करने की आवश्यकता है ऐसा सुझाव को साथवे मिल गया और इसीलिए में खुद में ना और हम इसमें डिस्कस करेंगे मगर इसका ये नहीं हम के कि हो है है। भी बात की इंडिया हुआ नजर आता है अभी भी केजरीवाल का कुछ दिनों पहले बयान आया है कि वो देश बचाने की कोशिश कर रहे हैं और राहुल गांधी अपनी पार्टी बचाने की कोशिश कर रहे हैं क्या इंडिया है मुझे जीते मैंने ये जो दिल्ली का गेस है ध्यान नहीं दिया मुझे मेरा व्यक्तिगत राय ये थी कि दिल्ली के जीवल का गेस है इतिहास से दो बार दिल्ली की जनता जनता ने हुआ दी तो थी और इसीलिए उनको कॉन्फिडेंस से लेकर हम लेकर कुछ कह सकते थे तो अच्छा होता था खुआ नहीं जी ऊपर उन्होंने कहा है है कि जब आप आप कृषि मंत्री थे देश के तब तब से फार्मर जो है, वो आप नहीं पाए बात उन्होंने की शुरुआत महाराष्ट्र में में देश प्रदूषण के रिकॉर्ड लेने समय हैं इंडिया जब मैंने जिम्मेदारी ली थी Which is known the first. If we India has become the largest exporter of in the world. India has the largest exporter of rights in the world. India has become the largest in the horticulture of India has become the largest exporter of race.

क्या जरूरत समझते हैं कि आने वाले समय में एनसीपी के कुछ उसी काम करने अरे स्टेटमेंट इतना नहीं समझता मुझे मालूम नहीं था कि कई लोग इतने अनुफ है सिर्फ ये बात है कई पोलिटिकल पार्टीज में कई लोग काम करते काम करने के उनकी एक नीति होती है नीति के आधार पर वो काम करते उनके आइडियोलॉजी इसका समर्थन कोई नहीं कर सकता और इसीलिए जब मैंने कहा कि हमारे जो मस्जिद मतलब <ँणेखारे> है मगर मेहनत करने में इंतफात जो कागज है वो नज़रअंदाज नहीं कर सकते महाविकास आगाड़ी की कई विधान

कारण त्यांनी हेही सांगितलं की एकोणतीसचा काय होणार आहे दोन हजार एकोणतीस त्यांनी आम्ही स्वतंत्र राहणार हाऊ जाहीर केलं आज त्यांच्या सौम्य जे आहेत त्यांचे जे सरकारी आहेत त्यांना त्यांनी कदाचित सूचना दिली त्यांनी त्यांचं धरून सांगितलं तर त्यांचा अधिकार आहे बाकीच्या भाषांनी

ठीक का का है उसको ये लगता है क्योंकि आज़ादी की जो इंसान मानी थी बाबल साहब और मित्र के लोगों का योगदान क्या होता ये हमने देश हमसे का मालूम है देश का हिस्ट्री का एक हिस्सा है अब इसलिए उन्होंने देश का असली इतिहास क्या है इस दो ढाई सालों में काफी कुछ बदल गया है आपकी पार्टी टूटी उद्धव जी की भी पार्टी टूटी लेकिन इन सबके बीच अब ये बातें सामने आ रही है कि संभावित है कि शरद पवार साहब जो है वो एनडीए ज्वाइन कर सकते हैं इन बातों में कितनी सच्चाई है आप भी समझ रहे महाविकासन हुआ था लेकिन वो विश्वासघाती है, वासे, वासे है। ने ने तो परिवारवाद को बढ़ावा दे रही थी इसीलिए महाराष्ट्र के चुनाव में उनकी हार हुई और जनता ने उनको जवाब दिया देखते हैं अमित शाह ने बोला है पार्टी महाविकास आघाड़ी का जो गठबंधन था गठबंधन है वो विश्वासघाती थी इसीलिए राज्य में जो विधानसभा चुनाव हुए उनकी हार हुई है क्योंकि वो परिवारवाद को बढ़ावा दे रहे थे इसीलिए जो विधानसभा इलेक्शन का रीजन तो आ गया में आया था तो इस बारे में क्या कहना चाहते हैं उनको सबक क्या है यहाँ की जनता ने

की महा महाविकास आघाडीच्या जागा वाटपात वेळ काढला गेला आणि त्याचा पटका हा एकूण निकालांमध्ये बसला आणि वेळ काढणं हा काही षडयंत्राचा भाग होता असाही एक आरोप केला गेलाय काँग्रेस आमच्या विरोधी काही चर्चा झाली गोष्टीचा प्रश्न विचारताय ते योग्य नाही

उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली पास की और दूसरे हमारे जो साथी भी हम अगले आठ दस दिन में बैठेंगे आगे क्या नीति जैसी चाहिए इस पर बहस करेंगे इसको तय करेंगे कि अपनी लाइन क्या है ये होने के बाद आपको बताएंगे

एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश अभी से शुरू हो गई क्या लग रहा है आपको तो फिर से जैसे कह रहे हैं कि शत प्रतिशत बीजेपी आनी चाहिए उनका नारा है तो भी है नारा, नारा तो ये तो हो, हो सकता है तो वो तो उनका अधिकार है अपनी नीति तय करने की इसलिए हंड्रेड परसेंट उनको सीट चाहिए ऐसी बात उन्होंने कही तो इसको विरोध करना हमारा फर्ज है हम तो करेंगे और दिखाएंगे ये हो नहीं सकता सर कल पीएम मुंबई आ रहे हैं और मुंबई में के सभी विधायकों के साथ एक बैठक भी करने वाले हैं। और ही तैयारियाँ है। लेकिन महाविकासमेंट नजर नहीं आ रहा है अरे मैंने खुद कहा आपको आगे दस दिन में हमारी मीटिंग हम करेंगे और आगे का हमारे एक्शन तय करेंगे